तो अभी फ़ोन का हो रहा है अनबॉक्सिंग और ये भैया आए हैं जो कि फ्लिपकार्ट से हम लोग ऑर्डर किए हैं। एक्सचेंज हो रहा है, पुराना फ़ोन दे के नया फ़ोन ले रहे हैं। मेरा फ़ोन 2 साल हो गया उसको। कहाँ से रिस्टार्ट करेंगे? सेटिंग के जरिए सेटिंग में फैक्ट्री रीसेट सर्च कीजिए, आ जाएगा। फैक्ट्री रीसेट करना है। हाँ, फैक्ट्री रीसेट। सब फोटो सब चला जाएंगे। हाँ। अब उसमें रख के क्या करेंगे? अगर फ़ोन अच्छा दिखा तो फिर हम ये ले लेंगे। हाँ। सील का लाइन का सूट खींचना था मेरे को, मेरा याद नहीं। अच्छा अगर होगा, अच्छा दिखा और अच्छा कैमरा होगा आईफोन से तो हम ले लेंगे। आप आईफोन ले लीजिएगा, आपको आईफोन दे दे रहा, क्या खराब लग रहा? हाँ लेकिन अच्छा है, स्लिम है ये। सही है ना? स्लिम है, आईफोन से तो अच्छा है। किसमें जाके बोला कि फैक्ट्री रीसेट मिलेगा? थोड़ी देर में निकाल लेता हूँ, थोड़ी देर रुको, निकाल 2 दिन से चलो किया नहीं। चार्जर वगैरह सब कुछ आ रहा है।